पानी में डूबे खेत, जमीन में धंसी गाड़ियां, मलबे से भरे घर और राहत सामग्री पाने के लिए खड़े लोग। ये असम में आई बाढ़ से हुई तबाही के निशान हैं। इस बाढ़ में अब तक लगभग 80 लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं 8 जिलों के करीब 2 लाख से ज्यादा लोग बाढ़ से जूझ रहे हैं। सबसे ज्यादा नुकसान शिवसागर जिले में हुआ है। इस समय मैं असम के शिवसागर जिले के नेपाली खुटी गांव में हूँ। असम में जो बाढ़ आई है, उस बाढ़ की सबसे ज़्यादा तबाही इसी गांव में हुई है। स्थानीय लोगों का कहना है कि कई सारे लोगों की मौत हुई है और कई लोग अब भी लापता है। पास में बहने वाली दिखो नदी ने कई सारे घर पूरी तरह मिटा दिए हैं और जो घर बचे हैं उसमें अब सिर्फ मलबा और कीचड़ है। पूरा घर में पानी घुस गया, गाय गोरू एक भी नहीं है, छागली उगली कुछ भी नहीं है, घर में पूरा पानी डूब गया। उसके बाद में खाने के लिए कुछ नहीं है, तब नहीं हो गया। उसके बाद में जेने तेने नाव का अला के बचा के ले गया, नहीं तो हम लोग भी मर जाता रहा। ये 12 थे संडे के सुबह हम लोग नदी गया था। नदी पानी नीचे में रहा, करीब 4 बजे के तरफ रहा। उसके बाद में 7 बजे तरफ पूरा एकदम नदी उठ गया, पानी ऊपर उठ गया। उसके बाद में हम लोग देखा तो सामान अभी निकले नहीं करेगा, सामान निकले नहीं सका, खाली बीबी बच्चा का निकल दिया। उसके बाद में एकदम पूरा घर में पानी ढुकने शुरू हो गया, घर का अंदर में। तो घर के अंदर में हम लोग को जिसका ये लोग को बीबी बच्चा का पहुँचा थोड़ा 5 एरिया में पहुँचाते जाने की ये लोग को लेके गया। उसके बाद में एकदम छागड़ी बच्चा गोरू सब गाय साय सब लेके चला गया। मैंने सामान कुछ निकलने नहीं सका। अचानक बान आ गया, ऐसे সেইটো চাওক একদম পুৰা গাঁত কৰি দিলে। ইমানে ডাঙৰকৈ আহিলে, মই ল'ৰা ছোৱালী দুটা লৈ কোনোমতে পলাই গৈ তেল ডিপুত গৈ থাকিলোগৈ। আৰু ঘৰৰ গোটেই বয় বস্তু কিতাপ পত্ৰ সব ডুবি গুচি গ'লগৈ পানীত উঠি পেলাই। গোহালিত 8টা গৰু আছিলে, গৰু গাই একদম টিঙে চিঙে সব गुसी गलगे। तकलीफ तो हमारी बहुत है, रहने के लिए घर नहीं है। आज 12 दिन हो गए हम सड़क पे है और किताब जो है हमारे एक भी डॉक्यूमेंट्स कुछ भी नहीं बचा, सब कुछ चला गया पानी में। और ये सब गंदे जो चीज़ मर रही है ना, जीव जंतु, उससे बहुत गंदा स्मेल आता है। हम कुछ खा भी नहीं पा रहे हैं स्मेल की वजह से। शिवसागर जिले के नेपाली खुटी गांव के रहने वाले राजन पानिका की लापता पत्नी का शव 11 दिन बाद उनके घर से 100 मीटर दूर कीचड़ में दबा मिला। बाढ़ के तेज बहाव में राजन की पत्नी, उनके छोटे भाई की पत्नी, 4 साल की भतीजी और एक महिला रिश्तेदार बह गए थे। जैसे कि बाढ़ आया, वो एक सुनामी था। उसमें कोई भी यहाँ का आदमी कोई भी बचने नहीं सका। कोई आदमी कुछ भी हर एक चीज़ बचाने नहीं सका। हमारा तो फैमिली भी तक चला गया, हमारा वाइफ चला गया है, हमारा भाई बुआरी चला गया है, भाई बुआरी का बच्ची एक चला गया है। दूध का बिजनेस करता हूँ मैं। उस टाइम मैं मार्केट में था, आते हुए देखता हूँ मैं रोड क्रॉस होने लगा पानी। घर पहुँचते ही फिर निकलने का हमारा रास्ता नहीं मिला, सब आदमी घर में फंस गया। उसका अड़ोसी जितना पड़ोसी था हमारा, सब घर के पास आके हम लोग फंस गए जैसे। तो उस टाइम में हम लोग सोचा अभी तो कुछ हम लोग को सुविधा तो है ही नहीं, घर के ऊपर चढ़ गया हम लोग। 25 आदमी था। शिवसागर जिले के नेपाली खुटी में बाढ़ की वजह से जो तबाही हुई है, दरअसल लोगों का कहना है कि ये दिखो नदी के पानी की वजह से हुई है। दिखो नदी आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं, ये नागालैंड के जुनो भुट्टो से निकलती है और असम के कई जिलों से होकर गुजरती है। बाढ़ का पानी जब घर में घुसने लगा तो हम लोग बाहर सुरक्षित जगह जाने के लिए निकले थे, लेकिन तेज बहाव में मेरी पत्नी और बेटी पानी में गिर गईं। मैं किसी तरह एक झाड़ी पर अटक गया। मेरे दोनों बेटे घर पर थे। जब वो अपनी मां को तलाशने गए तो वे भी पानी में डूब गए। पत्नी भी पानी में डूब गई। मैं बीच में अटक गया। असम में हर साल बाढ़ आती है और ये हमेशा राजनीतिक दलों के लिए बड़ा मुद्दा रहा है। बीजेपी ने साल 2016 के विधानसभा चुनाव के अपने घोषणा पत्र में राज्य में बाढ़ की समस्या का स्थायी समाधान खोजने का वादा किया था। फिर साल 2021 में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बाढ़ की समस्या खत्म करने के लिए और 5 साल मांगे थे। आने वाले दिनों में आसाम की सबसे बड़ी समस्या है बाढ़। मैं आज इस सभा के माध्यम से पूरे आसाम की जनता को आश्वस्त करने आया हूं कि एक 5 साल हमें और दे दीजिए। आसाम को
बाढ़ मुक्त बनाने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। हमने सैटेलाइट इमेज से न केवल आसाम, पूरे नॉर्थ ईस्ट के इलाकों का एक सर्वे किया है और बाढ़ को बड़े बड़े सरोवरों में, बड़े बड़े तालाबों में कैसे बदला जा सकता है उसका नक्शा बनाया है। और ये बड़े बड़े तालाब और सरोवर जो बनेंगे तो यहां पर दुनिया भर का पर्यटन भी लाएंगे। हम बाढ़ मुक्त आसाम का वादा करते हैं। असम सरकार में सिंचाई मंत्री पीयूष हजारिका ने अभी आई बाढ़ के पीछे बादल फटने को वजह बताया है। एटू एटा नेचुरल कैलेमिटी, किंतु मुख्यमंत्री डांगरियाई सुशांत बरगोहाई डांगरियाक, केशव महंत डांगरियाक, अजंता नेउग डांगरियानिक, विमल बरा डांगरियाक तात्क्षणिकभाৱে যাব दिले। পৰহিৰ পৰা তেখেতলোকে দিনে ৰাতিয়ে তাতে কাম কৰিছে। আমাৰ চৰকাৰ অত্যন্ত সচেতন, ৰিলিফ সকলোৱে পাইছে, আনকি হেলিকপ্টাৰ লগোৱা হৈছে। আকৌ কৈছোঁ এইটো ভয়ানক এটা হঠাৎ 2-3 ঘণ্টাত 20 ফুট পানী আহি গ'ল। গতিকে এনেকুৱা নেচাৰেল কেলেমিটিৰ লগত আৰু সেই জেগাটোত কেতিয়াও পানী হোৱাই নাছিলে। গতিকে প্ৰথম পানী হওঁতে মানুহৰ বহুত বেয়া অৱস্থা হৈছে, অনিশ্চিকাৰ্য। কিন্তু তাৰ লগত আমি সেই মানুহখিনিৰ লগত আমাৰ চৰকাৰ দৃঢ়ভাৱে আছে, দৃঢ়ভাৱে থাকিব। वहीं असम में बाढ़ के सिलसिले में सरकार ने क्या क्या कदम उठाए हैं, इस बारे में जब असम में बीजेपी के विधायक विजय कुमार गुप्ता से पूछा गया तो उन्होंने ये जवाब दिया। देखिए, मैं आपको बताऊं, बाढ़ की स्थिति में देखिए, पहले इम्बैंकमेंट जितनी हमारे नदी के ऊपर जितनी बांध थे इस बार और लास्ट टाइम में एक भी बांध जो है कोई टूटा नहीं। न तो पहले क्या होता था, हम लोग अक्सर सुनते थे कि ये बारिश के टाइम में बारिश आया, नदी में जो है पानी का लेवल बढ़ गया और बांध तटबंध को तोड़ दिया। लेकिन लास्ट टाइम में और अभी तक तटबंध टूटने की कहीं भी कोई रिपोर्टिंग नहीं आई। तो ये हमारी सरकार ने पूरे इम्बैंकमेंट जो है ना, नदी के चारों तरफ से उस तटबंध को इतना मजबूत तटबंध बनाया गया है जो कि नदी के प्रवाह को कहीं न कहीं रोकता है। हमारी सरकार ने बाढ़ के लिए बहुत कुछ किया है और हम बाढ़ के लिए कर रहे हैं। अब देखिए, कभी कभी क्या होता है कि प्रकृति जो है वो जब प्रकृति में जब रेन वाटर का जो है वॉल्यूम वो जब बढ़ जाता है, इस बार जो है बारिश बहुत ज्यादा हो रही है, फिर भी आप देखिए कि बहुत कम जगहों में बाढ़ आया। शुरू में धेमाजी, लखीमपुर में हमने देखा, पूरे असम में कहीं नहीं देखा अगर ये इस प्राकृतिक दुर्योग को छोड़ दे तो हमारी सरकार जो है सचेत है और संवेदनशील है और हम बाढ़ के ऊपर आज भी कहते हैं कि हमें काम करना है। बाढ़ के कारण हो या इरोजन भी होता है, नदियों के अंदर में जो इरोजन होता है, सॉइल इरोजन होता है, माटी का क्षय होता है, उसके लिए भी सरकार सचेत है, चिंतनशील है। सरकार हमारी बहुत काम की है और काम करना बाकी है, उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। असम के एक छात्र संगठन ऑल असम स्टूडेंट यूनियन ने मौजूदा बाढ़ और इसके समाधान को लेकर सरकार के रवैये पर नाराजगी जताई है। What Sibsagar, Choraideau and Jorhat have witnessed this year, it is not mere flood. It is a catastrophe totally. And we have pain, we have agony, we have angst, and we would like to express this in front of you that Narendra Modi government has failed Assam this time. Every year during election, whenever there is a season of election, Home Minister, Prime Minister, they come to Assam. They come to Assam, they promises sky high, but when such catastrophe happens, they are not yet visiting Assam. In 2017, when similar natural calamity happened in Gujarat, the Prime Minister went there just a day after and announced a package of 500 crores. Why not in Assam? फिलहाल कई हिस्सों में बाढ़ का पानी उतरने लगा है, लेकिन बाढ़ पीड़ितों को हुए इस दर्दनाक नुकसान की भरपाई करने और उनका जीवन सामान्य होने में अभी कई महीने लग जाएंगे।